हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम विशाल ठक्कर है। मैं अहमदाबाद गुजरात से बिलोंग करता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल हैप्पी रिपब्लिक डे टू ऑल ऑफ यू। ये पहला मेरा वीडियो है जो कि मैं अपनी इंडस्ट्री यानी कि मैं जिस फील्ड में बिलोंग करता हूँ, जिस फील्ड में मैं अपना बिजनेस करता हूँ, उसके रिलेटेड में आपको बताने जा रहा हूँ। ये स्पेशल वीडियो उन लोगों के है जो ये फील्ड में नए हैं। ये फील्ड यानी कि कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट इंडस्ट्री, जो इस इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं और जो लोग कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट परचेज करना चाहते हैं खुद के ओन यूज के लिए या तो फिर उसको रेंटल पे देने के लिए। लेकिन यदि आप वो परचेज करना चाहते हैं तो उसमें आज ऐसा दिख रहा है कि काफी सारे लोग नए नए प्लेयर्स इस इंडस्ट्री में जुड़ते जा रहे हैं, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा फील्ड है, बहुत सारी मशीनरी उसके अंदर आ रही है। तो आप कोई भी इक्विपमेंट परचेज करो तो उसके लिए सबसे पहले आपको मशीन परचेज करने के लिए क्या ध्यान रखना चाहिए, उसके लिए छोटा सा 2 मिनट का वीडियो मैं आपको गाइडलाइन देना चाहता हूं अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से। कोई भी इक्विपमेंट आप परचेज कर रहे हो तो सबसे पहले देखनी चाहिए उसकी परचेज प्राइस। हम लोग इंडिया से बिलोंग करते हैं तो इंडिया में काफी सारी मशीनरी आती है। मान लो आप कोई भी एक इक्विपमेंट परचेज करना चाहिए, उसके काफी सारे प्लेयर्स वो सेम प्रोडक्ट बना रहे हैं, तो आपको कौन सा चूज करना है। तो हर एक कंपनी के मैन्युफैक्चरर की अलग अलग प्रोडक्ट के लिए अलग अलग प्राइस रहेगी। तो आपकी परचेज प्राइस तो आपको देखनी ही है, क्योंकि मान लो कोई XYZ इक्विपमेंट आप परचेज कर रहे हैं, वो 3 अलग अलग कंपनी भी बना रही है, तो वो कंपनी में से किसका प्राइस क्या है वो आपको नॉलेज होना चाहिए। ऐसा नहीं कि सब लोग ये ले रहे मैं वो ले लूं, उसकी कोई भी प्राइस होगी। हम लोग देखते ही है, लेकिन फिर भी उसके ऊपर एक नजर होनी चाहिए कि इस प्रोडक्ट की ये कंपनी में ये प्राइस है, ये कंपनी में ये प्राइस है, ये कंपनी में ये प्राइस है। वो जनरली हम देखते हैं, लेकिन एक ध्यान देने के लिए। लेकिन वो प्रोडक्ट सेकंड चीज है, जो वो प्रोडक्ट है उसका मार्केट शेयर। मार्केट शेयर मतलब मान लो आपके एरिया में या आपकी स्टेट में या आपकी कंट्री में मान लो वो 1000 प्रोडक्ट में से या तो 100 प्रोडक्ट में से वो पर्टिकुलर प्रोडक्ट जो आप चूज कर रहे हो उसका मार्केट शेयर कितना है सेम कैटेगरी में। आप कोई भी इक्विपमेंट परचेज कर रहे हो, मान लो जेसीबी है, जेसीबी का 3DX मॉडल आप चूज कर रहे हो, तो वो प्रोडक्ट उसका मार्केट शेयर कितना है। केस का है, 770 है, 851 है, एशकोड का कोई प्रोडक्ट है, कोई भी है XYZ, तो मार्केट शेयर उसका कितना है वो आपको ध्यान रखना चाहिए, वो नोट करके रखना चाहिए। कॉम्पिटिटर से या किसी भी कंपनी से वो आपके पास जानकारी होनी चाहिए कि उसका मार्केट शेयर कितना है। तो मार्केट शेयर आप देखोगे तो उसमें आपको पता चलेगा किसी का 5% है, किसी का 8% है, किसी का 30% तक भी हो सकता है, किसी का उससे भी ज्यादा हो सकता है। लेकिन आपको आइडिया होना चाहिए कितने कितने कॉम्पिटिटर है, उन सबका मार्केट शेयर कितना है। तो उससे आपको ये पता लगेगा लोग ज्यादातर कौन सी प्रोडक्ट चूज कर रहे हैं। मान लो किसी का 30% है तो 7 कॉम्पिटिटर या 8 कॉम्पिटिटर है, उसके बावजूद 30% वो मार्केट शेयर लेके बैठा है, तो वो अच्छी बात है। लोग ज्यादा क्यों वो चूज कर रहे हैं वो आपको आइडिया लगेगा उससे। दूसरा है कि सर्विस सपोर्ट, जो भी प्रोडक्ट आप ले रहे हैं उसका सर्विस सपोर्ट। आपको वो प्रोडक्ट लेने के बाद में मार्केट से या तो डीलर से या कंपनी से आपको उसका सर्विस सपोर्ट कैसा मिलेगा। आफ्टर सेल्स उन्होंने सेल्स तो कर दिया, लेकिन उसके बाद उसका सपोर्ट आपको कहां से मिलेगा, कैसा मिलेगा, वो आप मार्केट सर्वे करोगे तो पता चलेगा। जो भी वो प्रोडक्ट दूसरे जो आपके फील्ड में लोग हैं वो यूज करें, तो उनसे पूछोगे तो आपको पता चलेगा कि इसका सपोर्ट कैसा है मार्केट में। आप ले तो लिया, एक बार कंपनी ने बेचने के लिए बेच दिया, लेकिन उसके बाद में आपको सर्विस सपोर्ट कैसा मिलेगा। मशीन ब्रेकडाउन है या तो आपको कोई स्पेयर पार्ट चाहिए या तो कोई सर्विस चाहिए, इमीडिएट वो मिलता है कि नहीं मिलता है, विद इन 24 आवर्स मिलता है कि नहीं मिलता है, ताकि आपका मशीन कम ब्रेकडाउन हो और आपने मशीन जो पर्पस के लिए लिया है वो 100% आप उसको सेटिस्फाई कर सकते हो। उसके बाद आता है स्पेयर्स का अवेलेबिलिटी। मशीन है, इक्विपमेंट है, कभी ना कभी फेल तो होगा। फेल होगा इसका मतलब ये नहीं कि मशीन खराब है, वो मेंटेनेंस पॉइंट ऑफ व्यू कई बार आपको स्पेयर पार्ट टाइम पे बदली भी करना पड़ेंगे तो ही वो मशीन स्मूथली चलेगा। कई बार कुछ वेरेंटेज वाले पार्ट्स होते हैं और कई बार ब्रेकडाउन जिसकी वजह से होता है मशीन, ऐसे भी पार्ट होते हैं। तो वो होने के बाद लेकिन वो मार्केट में या तो डीलर के पास या कंपनी में इमीडिएटली अवेलेबल है कि नहीं है। आजकल कई कंपनी ऐसी है जो मशीन एक बार बेच देती है लेकिन स्पेयर पार्ट उनके स्टॉक में नहीं होते, जब भी बोलेंगे बोला
सो एंड सो जगह से हमने मंगवाया, आप हमको ऑर्डर दो, हम वहां के मंगवा के आपको देंगे। ऐसा करने में आपका टाइम ब्रेकडाउन, मशीन ब्रेकडाउन टाइम होता है, वो जितना ज्यादा होगा उतना आपको फाइनेंशियली लॉस होगा। वो चाहे रेंटल के लिए है या तो खुद के परचेज के लिए, आपने खुद के ओन यूज के लिए लिया है। लेकिन रूटीन मेंटेनेंस वाला तो ठीक है, वो 2 दिन के बाद आएगा या 4 दिन के बाद आएगा, तो अभी उसकी वजह से आपका ब्रेकडाउन नहीं। लेकिन कुछ पार्ट्स ऐसे होते हैं जिसकी वजह से ब्रेकडाउन की वजह से आपको फाइनेंशियली लॉस होता है, इनडायरेक्टली, डायरेक्टली इनडायरेक्टली। तो वो नहीं होना चाहिए। तो वो आपको पता होना चाहिए कि उसका स्पेयर पार्ट जनरली 70% 80% एक्स स्टॉक आपके जो लोकेशन में वहां से नियर बाय है कि नहीं है। तो वो एक बहुत ही जरूरी चीज है। दूसरा, जो भी आप इक्विपमेंट परचेज कर रहे हो उसका मेंटेनेंस शेड्यूल आपके पास होना चाहिए। आप जो भी प्रोडक्ट यूज करो उनसे, कंपनी से या डीलर से, उसके इंजीनियर से आप वो मांग लो भी उसका मेंटेनेंस शेड्यूल मेरे को दो। मेंटेनेंस शेड्यूल मतलब उसको कमीशनिंग, मशीन जब आए कमीशनिंग के टाइम आपको क्या क्या ध्यान रखना है, उसके 50 आवर्स, 300 आवर्स, 500 आवर्स, 2000 आवर्स, XYZ जो भी उसका मेंटेनेंस, कितने इंटरवल पे आपको मेंटेनेंस करना है, वो चीज वो बहुत ही जरूरी है। क्योंकि वो आप रेगुलर मेंटेनेंस, जो उसका रूटीन मेंटेनेंस आता है, वो आप करवाते रहोगे तो मशीन का हेल्थ अच्छा रहेगा, वो आपको परफॉर्मेंस अच्छा देगा और उसकी वजह से आपको बेनिफिट फाइनेंशियली हो सकता है। मशीन का अच्छा यूज होगा तो ऑब्वियसली हो सकता है। तो मशीन का मेंटेनेंस शेड्यूल आपको जानना जरूरी है। आप मशीन का मेंटेनेंस शेड्यूल जानोगे तो उसमें 2 चीज है कि उसका जो भी प्राइस है, मेंटेनेंस आपको जो करना है, उसका फिल्टर हो गया, ऑयल हो गया, कुछ भी XYZ रूटीन वेरिएंटेज वाले जो आइटम है, उसका आपको कॉस्ट पता होना चाहिए। वो आप कंपनी से मांग सकते हो जब मशीन डील कर रहे हो उनसे, कि मेरे को जो आपका मेंटेनेंस शेड्यूल है, मान लो 2000 आवर्स तक का है, उसमें कितने कितने इंटरवल मेरे को क्या क्या सर्विस करना है, वो आप मेरे को दे दो। तो उसमें कितना ऑयल चेंज होता है, कितना फिल्टर चेंज होता है, कितनी ओरिंग्स वगैरह चेंज करनी पड़ती है, नहीं करनी पड़ती है। ऑयल है तो उसका प्राइस कितना है, उसका क्वांटिटी कितना है, तो मतलब आपको उससे ये पता चलेगा कि आपको ये 2000 आवर मान लो, या तो 1 साल के अंदर आपको कितना कॉस्ट उसके रेगुलर मेंटेनेंस के पीछे लगाना है। तो वो आपको कंपैरिजन में काम आएगा। 2 इक्विपमेंट है, आपको एक प्रोडक्ट ऐसा है कि जो आपको उसका सर्विस शेड्यूल हर 1000 घंटे पे आता है, दूसरा प्रोडक्ट है उसका हर सर्विस शेड्यूल 2000 घंटे पे आता है। तो आपका यूसेज के हिसाब से उसका मेंटेनेंस कॉस्ट आप पता करोगे तो आपको आइडिया आएगा कि मशीन अच्छा है या बुरा है, या उसके पीछे मेरे को कितना खर्चा करना पड़ता है। उसके बाद उसका ऑपरेशन कॉस्ट भी जानना चाहिए। मेंटेनेंस कॉस्ट आने के बाद उसका ऑपरेशन कॉस्ट भी क्या क्या है। कुछ कंपनियां वो आपको पर आवर के हिसाब से भी एक्यूरेट, थोड़ा बहुत आगे पीछे लेकिन एक्यूरेट करके दे सकती है कि हमारा आप मशीन चलाओगे पर आवर आपको इतना ऑपरेशन कॉस्ट आएगा, मेंटेनेंस कॉस्ट इतना आएगा। तो उसकी वजह से आपको आपका रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट में पता चलेगा। ये इसलिए जानना जरूरी है क्योंकि वो आप रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट, कोई भी ये मशीन आप इक्विपमेंट है वो बिजनेस के लिए परचेज करो, उसका एम ये है, उसकी वजह से आपको कितना फाइनेंशियली प्रॉफिट हुआ है। तो ये जानना बहुत ही जरूरी है और वो आप मांगने की आदत में डालिए कि उसका मेंटेनेंस कॉस्ट, ऑपरेशन मेंटेनेंस कॉस्ट मेरे को चाहिए। वो आप ऐसा नहीं कि इसने ये मशीन लिया, मेरे फ्रेंड ने ये मशीन लिया, या XYZ ने ये लिया, वो लिया है तो उसने अपने पर्पस से लिया होगा, आपको आपका पर्पस देखना है तो वो होना चाहिए। उसके बाद मशीन जो आपने इक्विपमेंट लिया है उसका रीसेल वैल्यू, मार्केट में उसका रीसेल वैल्यू कितना है। मशीन ऐसा परचेज करना चाहिए कि उसको आपको आधी रात के भी ऐसा लगे कि मेरे को ये मशीन ज्यादा ब्रेकडाउन हो रहा है, या तो फिर ये मशीन मेरे को वाइबल नहीं हो रहा है, या तो ये मशीन मेरे को सेल आउट करना है, तो उसका मेंटेनेंस ज्यादा आ रहा है तो उसको आपको रिसेल करना है मार्केट में। तो रिसेल वैल्यू जानना जरूरी। किसी मशीन का रिसेल वैल्यू 5% कम है, किसी मशीन का वैल्यू, रिसेल वैल्यू मार्केट में थोड़ा ज्यादा आएगा। लेकिन प्रोडक्ट ऐसा चूज करना चाहिए कि वो आपको मार्केट में आधी रात को भी सेल करना है तो आप सेल कर सकते हो, उससे आप निकल सकते हो। और दूसरा, आप वो फाइनेंशियल मतलब वो जो पोर्शन आपका बचा है उसको नई प्रोडक्ट में या नई इक्विपमेंट में आप लगा सकते हो, या तो कोई और जगह पे उसको डाइवर्ट कर सकते हो। कई बार ऐसा होता है कि हम लोग मशीन ऐसा ले लेते हैं जो उसको मार्केट में सेल करने जाते हैं तो उसका कोई बायर ही हमको नहीं मिलता है, और इसकी वजह से आपको वो एक मतलब अनड्यू आपका एक पोर्शन ऐसा ही पड़ा रहेगा जिसका आपको यूज भी नहीं है। यूज करोगे तो ज्यादा मेंटेनेंस आएगा, आप उसको मार्केट में सेल नहीं कर पा रहे हो। तो ऐसा ना हो, इसलिए ये जानना जरूरी है कि उसका मार्केट वैल्यू कितना है। मार्केट शेयर आप उसको सेल करने जाओगे तो रिसेल वैल्यू कितना मिलता है,
तुरंत बिक जाता है कि नहीं मिलता है। कुछ प्रोडक्ट ऐसी होगी कि आपको मार्केट से, हाँ उसका अभी मैंने 20 लाख का मान लो ले लिया है, उसको मैं 5 साल के बाद देने जाऊं तो 10 लाख मिल रहा है, लेकिन वो टाइम पे मिल रहा है कि नहीं, आपको जब भी चाहिए वो मार्केट में बिक जाना चाहिए, ऐसा प्रोडक्ट होगा तो आपको फाइनेंशियल लॉस कम होगा। तो ये कुछ पॉइंट है जो आपको नए प्लेयर के लिए खास जरूरी है, जो नए फील्ड में आ रहे हैं उनके लिए जानना जरूरी है, इसलिए ये वीडियो मैंने उनके लिए बनाया है। बाकी आप सब लोग ये बिजनेस से जुड़े हुए हो और बहुत ही अच्छा कर रहे हो। थैंक यू वेरी मच, वेरी मच।